हाय गाइस, वेलकम टू माय वेरी फर्स्ट व्लॉग। सो अभी हम आए हुए हैं चाफी। द रीज़न इज़ कि आई एम इन बीएससी फाइनल ईयर। तो हमारे फाइनल ईयर में इज़ अ प्रोग्राम कॉल्ड रावे। इट्स फुल फॉर्म इज़ रूरल एंड एग्रीकल्चरल वर्क एक्सपीरियंस ना। तो उसमें वी हैव टू विजिट प्लेसेस। दिस इज़ द विलेज अटैचमेंट कंपोनेंट। तो यहाँ पे हमको विलेज जाना होता है, उनके बारे में पूछना होता है, सोशो इकोनॉमिक और बाकी अवेयरनेस वगैरह क्रिएट करनी होती है। तो अभी तो दिस इज चिलिंग टाइम फॉर अस बिकॉज रात हो गई है एंड वी आर स्टेइंग एट इंडो डच हॉर्टिकल्चर एंड टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट समथिंग लाइक दैट इन चाफी। चाफी कम्स बिफोर भीमताल ना। तो अभी वी आर वेटिंग फॉर डिनर। खाने का इंतजार हो रहा है, खाने का इंतजार हो रहा है, खाने का इंतजार हो रहा है, खाने का इंतजार हो रहा है। ये है हमारा स्वादिष्ट खाना जो कि हम 3 दिन से खा रहे हैं। टॉलरेट कर रहे हैं बस भूख मिटाने के लिए। सो राइट नाउ वी आर एट आवर रूम और हम वेट कर रहे हैं कि आज शायद कुछ एंटरटेनमेंट प्रोग्राम होने वाला है, क्योंकि हम बहुत दिनों से सिर्फ पढ़ रहे हैं और प्रैक्टिकली कर रहे हैं। बहुत दिन क्या, 3rd डे है आज यहाँ पे आए हुए हमें हो गया है। पढ़ाई से ज़्यादा सिर्फ मस्ती मस्ती हो रही है यहाँ पर। और शाम के बज रहे हैं 6:41। आई थिंक आज बॉनफायर प्रोग्राम होने वाला है। सो विल बी मीटिंग थोड़ी देर में, मे बी, अगर कुछ इंटरेस्टिंग होता है तो। अदरवाइज कोशिश करेंगे फर्स्ट व्लॉग इंटरेस्टिंग बनाने की। आई डोंट नो आज हमारा लकी डे था कि क्या था। आज हमें ब्रेकफास्ट भी बहुत अच्छा मिला है और आज हमारा दिन भी बहुत अच्छा गया, क्योंकि आज हमें कोई क्लास नहीं करनी थी। आज हम विलेज गए थे, हम वहाँ टाइम पास करके आए। हाफ डे हुआ खाली एंड ये पीछे से स्नीक आउट करता हुआ इंसान कौन है। हाँ तो हाँ, आज सिर्फ हाफ डे हुआ। आज हमने सेकेंड हाफ में भी कोई क्लास नहीं करी। आज हम शायद 1 बजे के बाद कम्प्लीटली फ्री थे। और आज हमें डिनर भी बहुत अच्छा मिला है। मतलब बहुत अच्छा तो नहीं, बट 3 दिन के हिसाब से काफ़ी बेटर था डिनर। तो आई थिंक आज हमारा लकी डे है। एंड बॉनफायर का कोई प्रोग्राम नहीं है अभी तक, कुछ अता पता नहीं चला है। सो लेट्स सी आज क्या करेंगे हम रात में। आओ जाओ, ग्रीन स्टोल पहन के आओ। लेट मी टेल यू ये ग्रीन स्टोल क्यों पहन रही हैं। आज हमारा लकी डे, एक्चुअली में लकी डे है। बॉनफायर कैंसिल नहीं हुई है, हम बॉनफायर के लिए जा रहे हैं, जस्ट अभी जा रहे हैं। सिमरन जा रही है यूकेलेले लेके, शी विल बी प्लेइंग। आई विल बी सिंगिंग। दिस इज मानसी। आर यू एक्साइटेड? आप ही सबसे ज्यादा एक्साइटेड थी, क्या कहना चाहेंगी? गोली से सूरज आंखों में मस्ती। आगे क्या है, गा दे यार। आए हाय देख let's go da da da। रिश्तों के भी रूप बदलते हैं, नए नए सांचे में डलते हैं। उस सांचे में आज जाके लकड़ी जलेगी। अब ये हो रही है हमारी बॉनफायर की प्रेपरेशंस। लकड़ियाँ लगा रहे हैं एंड वेट करते हैं। उधर फर्जी वाला चल रहा है। बॉनफायर स्टार्ट हो गया, बॉनफायर स्टार्ट हो गया फाइनली। White background, night color black। मुझे छोड़ के। सो डे 3 ends here. We enjoyed a lot. बहुत मज़ा आया बॉनफायर करने में, उसके बाद डांस एंड ऑल करने में। मेरे रूममेट्स सो चुके हैं, इसलिए मैं डाइनिंग हॉल में आके क्लिप बना रही हूँ। लेट्स मीट ऑन डे 4। बाय। हाय गाइस, वेलकम टू माय वेरी फर्स्ट व्लॉग। सो ये व्लॉग घर से बाहर है।
बाय। ये बहुत शर्माती हैं।